देखो, मछली फार्मिंग करने का ऐसा तरीका आज से पहले आपने नहीं देखा होगा। चाइना के किसान जब धान की खेती करते हैं तो साथ ही खेतों में मछलियों के छोटे छोटे बच्चे भी छोड़ देते हैं। ये मछलियां खेत में मौजूद कीड़ों को खाकर फसल की रक्षा करती हैं और उनकी बीज खेत के लिए प्राकृतिक फर्टिलाइजर का काम करती है। इससे धान की पैदावार कई गुना बढ़ जाती है। जब मछलियां पूरी तरह तैयार हो जाती हैं तो किसान उन्हें पकड़कर बाजार में बेच देते हैं। और तो और जो मछलियां खेत में बच जाती हैं या मिट्टी के अंदर चली जाती है, उन्हें भी धान की कटाई के बाद किसान खुदाई करके निकाल लेते हैं।